वेलकम टू दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube चैनल SKK डॉक्टर केयर हेल्थ में। आज मैं जिस टॉपिक के बारे में बात करने जा रहा हूँ वो बहुत ही ख़ास होने वाला है और मेरा ये नया चैनल क्रिएट किया है मैंने आप लोगों की जानकारी के लिए बता देता हूँ। मेरा यह सेकंड वीडियो है जिसे मैं आज अपलोड करूँगा। ठीक है दोस्तों, तो चलते हैं अपने उस टॉपिक की तरफ। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि अक्सर कर लोगों को सुना है और हमारे आसपास वातावरण में ऐसा देखा भी गया है कि खांसी और अस्थमा जैसी समस्या दिन पे दिन बढ़ती जा रही है। यह किसी भी उम्र के लोगों को हो सकता है, ये बच्चों को से लेकर बड़ों तक और बूढ़ों तक किसी को भी हो सकता है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे खांसी की। खांसी और खांसी से अस्थमा कैसे होता है, तो लेट्स बिगिन। तो दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले ये होता किन कारणों से है, मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता देता हूँ कि खांसी कब होती है और अस्थमा कब बन जाता है। तो इसके लिए मैं आपको इसके बारे में बता रहा हूँ। खांसी अक्सर कर तब होती है जब हमें सर्दी लग जाती है, जब हमें जुकाम लग जाता है। अब ये हमें कब होता है, ये अगर हम किसी तली भुनी चीज़ों को ज़्यादा सेवन करते हैं और चिकनाई युक्त पदार्थों का ज़्यादा सेवन करते हैं और उसके तुरंत बाद फ्रिज का पानी वगैरह या कोल्ड ड्रिंक वगैरह लेते हैं, तो तुरंत फिर हमको क्या होता है कि खांसी की समस्या, जुकाम की समस्या हो जाती है। पहले जुकाम होता है, जुकाम से फिर खांसी होती है। अब खांसी का इफ़ेक्ट कहाँ पड़ता है? खांसी का इफ़ेक्ट हमारी जो श्वसन नली का है उसके अंदर इफ़ेक्ट पड़ता है। उसमें एक ऐंठन के रूप में प्रतिक्रिया होती है और तभी हमें खांसने पर मजबूर कर देती है। वैसे दोस्तों, इसके और भी बहुत सारे कारण हैं, जैसे कि हम बरसात आदि में भीग जाते हैं और भीगने के बाद उन्हीं जिन कपड़ों जो हमने कपड़े पहन रखे थे बरसात के टाइम, वही कपड़े हम पहने रखते हैं, तो उसके कारण भी सर्दी जुकाम का प्रकोप हो जाता है। फिर अगर हम इसका टाइम पे इलाज नहीं करते हैं तो ये क्या है कि धीरे धीरे बढ़ जाता है और बढ़ने से मतलब है कि एक नॉर्मल सी समस्या और उसको कवर किया जा सकता है, बट हम नज़रअंदाज कर देते हैं और इसलिए हमें उस समस्या का फिर सामना करना पड़ता है। तो उस खांसी के कारण फिर हमें क्या होता है कि धीरे धीरे अगर हम उसको इग्नोर करते रहेंगे तो फिर वह हमारे लंग्स के अंदर, हमारी ब्रोंकाई के अंदर इन्फेक्शन फैला देगी और इन्फेक्शन फैलने के कारण क्या होता है कि
हमारे लंग्स में इन्फेक्शन हो जाता है, हमारी जो श्वसन क्रिया वो सही से नहीं होती है। अब खांसी भी दो प्रकार की होती है, एक ड्राई कफ होता है और एक प्रोडक्टिव कफ होता है। तो ड्राई कफ तो नाम से ही इफेक्ट पड़ रहा है कि ड्राई कफ एक सूखी खांसी होती है, और प्रोडक्टिव कफ उसके अंदर एक प्रोडक्ट आता है। अब वो प्रोडक्ट बलगम के रूप में होता है। तो अगर यही समस्या काफ़ी लंबे टाइम से बनी रहती है तो फिर हम एक अस्थमैटिक कंडीशन में चले जाते हैं। और अस्थमा जब किसी को लग जाता है तो लोग कहते हैं कि अस्थमा दमा दम के साथ में जाता है, लेकिन दोस्तों ऐसा भी कुछ नहीं है कि दमा दम के साथ ही जाए। सब चीज़ के लिए ऊपर वाले ने हर चीज़ का एक सॉल्यूशन बनाया है, बट आप उसको टाइम पर लें। आपको उस सॉल्यूशन के बारे में पता हो, आपको उसके बारे में किसी से सलाह मिल जाए तो आपको वो है जो समस्या होती है वो वहीं ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों वीडियो को लंबा ना करते हुए मैं आपको बता देता हूँ कि इसके लिए क्या क्या करना चाहिए। तो इसके लिए हमें अपने आप को बचाना चाहिए सर्दी जुकाम खांसी वगैरह। जैसे अगर हम पसीना आदि में ठंडे पानी का सेवन करते हैं, विशेषकर कोल्ड ड्रिंक यूज़ में लेते हैं, या फिर फ्रिज का ठंडा पानी यूज़ में लेते हैं, तो इससे क्या है कि समस्या बढ़ जाती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। इसके अलावा अगर हम किसी चिकनाई युक्त पदार्थ का सेवन करते हैं तो उसके तुरंत बाद ठंडा पानी या कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह ना लें। उससे क्या है कि जो उस चिकनाई पदार्थ के अंदर चिकनाई होती है वो हमारे जो गले के अंदर जम जाती है, एक तरह से चिपक जाती है ठंडे पानी से। तो इसलिए हमें इस चीज़ का विशेष तौर पे ध्यान रखना चाहिए और नॉर्मल डाइट लेना चाहिए, प्रॉपर डाइट लेना चाहिए। ज़्यादातर ड्राई फ्रूट्स जंक फूड्स वगैरह ना लें, इससे भी हमें यह समस्या बढ़ती है। तो हम आपको एक सिरप के बारे में आगाज़ करने जा रहे हैं। तो वह सिरप है एक बहुत ही इफ़ेक्टिव सिरप है, और मैं आपको दिखा देता हूँ स्क्रीन पर लाकर। तो ये आपने देखा होगा कि बैद्यनाथ बहुत ही इफ़ेक्टिव है, और इसके काफ़ी सारे प्रोडक्ट आते हैं मार्केट में। अलग अलग कैटेगरी के अलग अलग प्रोडक्ट्स काफ़ी सारे अवेलेबल हैं। तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ काश अमृत, जो एक हर्बल सिरप है। हर्बल का मतलब है कि हर्बल सिरप एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटियों से बनी होती है, ना कि एलोपैथिक की, जिसमें बहुत सारे केमिकल्स डलते हैं। वह हमारे शरीर पर इफ़ेक्ट डालते हैं, लेकिन अलग अलग जगह पर अलग अलग, अब जैसा जिसका शरीर सूट करता है ऐसा भी देखा गया है। तो काश अमृत के बारे में आपने देख लिया। काश अमृत बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, प्योर हर्बल की है, और बैद्यनाथ इसको बनाता है। बैद्यनाथ काफ़ी पुराना है, तो इसमें शक संदेह की तो कोई जगह ही नहीं बचती। अब इसके बारे में हम कंटेंट के बारे में बता देते हैं, तो आपको इसके बारे में
इसमें एक चलो मैं आपको स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। छोटी कटेरी होती है जो हमारे देहात के इलाके में काफ़ी आसानी से पाई जाती है, जिसको सभी लोग जानते हैं। अड़ूसा होता है जिसका विसी का नाम है। और तीसरा इसमें होता है तुलसी। जी हाँ दोस्तों, तुलसी। तुलसी के बाद में इसमें मुलेठी आता है। और ये चारों ही बहुत इफेक्टिव है और श्वसन संबंधित किसी भी प्रॉब्लम से बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो मैं आपको बता दूं, अगर इसके अंदर हम एक चीज़ और ऐड करें, सिरप सभी लोग यूज करते हैं, बट हम एक चीज़ और ऐड करें इसमें, वह है अदरक। और अदरक का होता है रस। तो जब भी आप इस सिरप में से, जैसा कि इसके अंदर ये ढक्कन है, ये ढक्कन है इसका, और इस ढक्कन से अगर आप एक ढक्कन इसमें दवाई लेते हैं, फिलहाल मेरे पास ये खाली बोतल है, अगर आप एक ढक्कन दवाई लेते हैं तो इसमें आधा चम्मच आपको जिंजर, अदरक को जिंजर कहा जाता है, तो उसका रस ऐड करें। और इसको अगर समस्या ज़्यादा है, सांस की किसी भी प्रकार की प्रॉब्लम हो, उसको जड़ से उखाड़ फेंक देगी। तो इसमें आप अगर आपके छोटे बच्चे हैं तो उनको आधा चम्मच दवाई लेना है, और आधा चम्मच में आपको 3-4 ड्रॉप अदरक का रस डालना है और बच्चों को दे देना है। अगर समस्या ज़्यादा है तो आप 3 टाइम दें, सुबह दोपहर शाम। अगर समस्या कम है तो आप फिर सुबह शाम दे सकते हैं। खाने के लिए मैंने आपको बताया कि ठंड और चिकनाई युक्त पदार्थों का सेवन ना करें, इससे समस्या और ज़्यादा बढ़ जाती है। इसके साथ ही आप अनुलोम विलोम कर सकते हैं, वह भी बहुत ज़्यादा फायदेमंद होगा। तो अब दोस्तों अब बात कर लेते हैं कासमरस सिरप के प्राइस के ये बारे में। 76 रुपये की 1 सीसी पड़ती है। तो यह आपके बजट में भी है, आप इसको आसानी से परचेस कर सकते हैं। किसी भी मेडिकल स्टोर पर, आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल जाती है, क्योंकि बैद्यनाथ का प्रोडक्ट है, इसलिए बैद्यनाथ और वैसे भी पुरानी है, तो इसलिए उसके प्रोडक्ट काफ़ी जगह पर अवेलेबल होते हैं। जैसे बैद्यनाथ हो गया, डाबर हो गया, तो इनके जो प्रोडक्ट होते हैं वो तो सभी जगह अवेलेबल हो जाते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। आपका कोई है कैसा लगा, इसके बारे में आप अपनी राय दे सकते हैं